एक दिन एक पप्पी अपनी बहन के साथ पहाड़ी पर गया। उसने पेड़ पर मधुमक्खियों का छत्ता देखा और शहद निकालने चढ़ गया। तभी टहनी टूट गई और वो नीचे खाई में गिर गया। पप्पी की बहन डर गई। उसने जंगल में हर जगह अपने भाई को ढूंढा। आखिर उसे बेहोश पप्पी खाई में मिला। उसने डाली से पालना बनाया, पप्पी को उसमें लिटाकर नदी किनारे लाई। फिर झाड़ियों से औषधीय पत्ते लाकर पत्थर पर पीसे और रस घावों पर लगाया। रोते हुए बोली, हे भगवान, मेरे भाई को बचा लो। अगर आपने अब तक इस बहन के लिए सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी करें।